वाह, इतनी सारी लॉलीपॉप, ये किसकी है? ये तो मेरी है सारी की सारी। भैया तुम्हारी नहीं है ये लॉलीपॉप। चलो मुझे मेरी लॉलीपॉप वापस करो। चलो मैं मेरी लॉलीपॉप मैं ही लूँगा, मैं भैया को नहीं दूंगा। वाह, अरे छोटे छोटे, ये तूने अच्छा नहीं किया, मुझे गुस्सा आ रहा है। तूने मेरी लॉलीपॉप क्यों ली सारी की सारी? इसमें लॉलीपॉप मेरी भी है। नहीं, तुम्हारी नहीं है भैया, मुझे मम्मी ने दिलाया है ये लॉलीपॉप। मैं खाऊंगा, मुझे बहुत मीठी लगती है लॉलीपॉप। मैं सारी लॉलीपॉप खा जाऊंगा। मैं तेरी पिटाई कर दूंगा छोटे, तू ज़्यादा मत बोल। हाँ, नहीं तो तेरी पिटाई कर दूंगा। ज़्यादा लॉलीपॉप मत ले तू, मेरी भी लॉलीपॉप इसमें, मैं भी खाऊंगा। मुझे भी भूख लग रही है, नहीं तो तेरी पिटाई कर दूंगा मैं। हाँ, गुस्से में हूँ मैं बहुत तेज। भैया लॉलीपॉप मुझे बहुत अच्छी लगती है, मैंने कहा ना मैं लॉलीपॉप खाऊंगा, मुझे बहुत मीठी लगती है। आ, आ, अरे मैं लॉलीपॉप खा कर ही सो गया। दोबारा उठना पड़ेगा। वाह, मैं लॉलीपॉप खाकर सो गया। लॉलीपॉप खाकर सो गया। वाह, मैं उठ गया। मुझे बहुत अच्छी लगती है लॉलीपॉप, मैं नहीं दूंगा, बोला ना भैया। मैं भी खाऊंगा लॉलीपॉप, मैं भी लॉलीपॉप खाऊंगा। देखिए कौन रोकता है मेरे को। चल लॉलीपॉप उठा, खा। आ आ वाह, मैं भी सो गया लॉलीपॉप। वाह, लॉलीपॉप तो सच में बहुत मीठी है, बहुत मज़ा आता है इसे खाने में। वाह, अरे डोरेमोन भी लॉलीपॉप खा रहा है और ढोल भी बजा रहा है। मज़े हुए इसके तो। अरे ये पिगलू राज को लॉलीपॉप खिलाओ। वाह, बहुत अच्छे। आ आ वाह, बहुत अच्छे। वाह, इतनी सारी लॉलीपॉप, वो भी मेरे लिए। वाह, चलो बेबी को देते हैं लॉलीपॉप। अरे बेबी तो बंदूक चला रहा है, ये किसको मारेगा? चलो इस बेबी को दूर रखो, नहीं तो ये पिटाई करेगा हमारी। चलो हम तो इस बेबी को लॉलीपॉप देंगे, इस बेबी को लॉलीपॉप देंगे। चलो बेबी लॉलीपॉप खाओ, बहुत मीठी है लॉलीपॉप। वाह वाह, बहुत अच्छे। अरे लॉलीपॉप खा रहा है बेबी। बेबी सो गया, लगता है बेबी सो गया। चलो इसको सुला देते हैं। बेबी सो जाओ तुम, बेबी तुम सो जाओ। वाह, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। अरे खरगोश, खरगोश क्या देख रहे हो? मुझे भी लॉलीपॉप देना। चलो खरगोश को भी लॉलीपॉप देते हैं, बहुत बढ़िया। वाह, बहुत मीठी है, बहुत मीठी है, बहुत मीठी है लॉलीपॉप, बहुत मीठी है। वाह, बहुत मज़ा आ रहा है। थैंक यू मुझे खिलाने के लिए। फिश, मछली, मछली तो लॉलीपॉप खाएगी। मछली को लॉलीपॉप खिलाओ। लो मछली को लॉलीपॉप खिलाओ। अरे ये क्या, ये तो गुड्डे को खा रही है लॉलीपॉप की जगह। ओ नो, ओ नो, ये तो गुड्डे को खा रही है। ओ माय गॉड, ये तो गुड्डे को खाने लग गई लॉलीपॉप। और ओ माय गॉड, ये गुड्डे को मार दी। मछली बेबी को खा रही है। ओ माय गॉड, ये लॉलीपॉप नहीं खा रही, ये बेबी को खाने लग गई। ओ नो, ओ नो, वो अरे लगता है बेबी को पोलियो खा जाएगी। चलो इसके भैया को बुलाते हैं। भैया भैया आ जाओ, मछली को मार दो, मछली को मार दो। ये भैया को, छोटी बेबी को खा रही है। वाह, वाह, चलो इसको मार दो। अरे अरे ये तो मर गई, मछली मर गई। वाह, बहुत अच्छा हुआ। बेबी को देखते हैं बेबी क्या कर रहा है। चलो बेबी को खड़े करो। वाह, बेबी तो रो रहा है, चलो इसको लॉलीपॉप दो। बेबी लॉलीपॉप खाओ। वाह, ओ माय गॉड, मैं बच गया, मैं बच गया। मुझे मछली खा रही थी भैया, थैंक यू मुझे बचाने के लिए। चलो मुझे लॉलीपॉप दो, फिर मैं चुप हो जाऊंगा। मुझे लॉलीपॉप दो, मैं चुप हो जाऊंगा। लॉलीपॉप मेरी फेवरेट है, मैं लॉलीपॉप खाते ही चुप हो जाता हूँ। मैं और वापस से सही हो जाता हूँ और खुश रहना स्टार्ट कर देता हूँ। वाओ, थैंक यू सो मच मुझे बचाने के लिए। भैया को थैंक यू बोलो। कोई ना छोटे, मौज कर और आराम से खेल और लॉलीपॉप खा तू। लॉलीपॉप खाने में कसर मत छोड़ा कर, लॉलीपॉप फुल खाया कर, दबा के खाया कर, मौज हो जानी चाहिए तेरे। चल। वाह, ये दोनों कितने प्यारे बेबी हैं। ये वहाँ भैया तो लॉलीपॉप भी पड़ी है। वाह, पिगलू राज तो सो रहा है। वाह, चल सो जा पिगलू राज। इधर किसका ट्रैक्टर है? ये तो बेबी का ट्रैक्टर है, इसमें कार भी है। वाह, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। चैनल को सब्सक्राइब करना, ये दोनों बेबी चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, मैं भी चैनल को सब्सक्राइब करूँगा। हाँ, मैं भी चैनल को सब्सक्राइब करूँगा। मैं लाल बटन को दबाऊंगा, लाल बटन को मैं दबाऊंगा। अनार की जैसे लाल लाल दिख रहा है उसे मैं दबाऊंगा। अनार की जैसे लाल लाल दिखता है ना, उसे दबाऊंगा मैं तो। और मैं है ना, एप्पल दिखती है ना लाल कलर की, सेब, मैं उसको दबाऊंगा। हाँ, मुझे बहुत मज़ा आएगा। थैंक यू।